पेप्सी चुराने को जैसे ही हाथ इस तरफ आता है जिसको ये फौजी पकड़कर उसमें डंडा रगड़ने लगता है और जब इसकी हेगड़ी निकल आती है तो फिर ये फौजी उसे पेप्सी दे देता है जिससे वो बड़ी खुश होती है। लेकिन वही तरीका ये इन लोगों को बता देती है जिससे अब इन लोगों में से सबसे पहले ये सिप्पी पेप्सी चोरी करने को जाता है और जैसे ही हाथ डालता है जिसे भी ये फौजी पकड़कर इसको भी गजब की मार देता है जिससे सिप्पी चिल्लाने लगता है। तो फिर ये फौजी इसे भी एक पेप्सी दे देता है जिससे ये सिप्पी बड़ा खुश होता है। तभी ये चंपू भी चोरी करने को जाता है जिसको भी पिटाई लगती है लेकिन फाइनली इसे भी पेप्सी मिल जाती है जिससे ये चंपू भी बड़ा खुश होता है। जिसके बाद ये कल्लू की बारी होती है जिसके लिए फौजी तलवार लेकर आता है और जैसे ही कल्लू हाथ डालता है तभी जो कल्लू के साथ हुआ उससे पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो फौजी उसका हाथ काट